माइक प्रॉपर तरीके से लगाएंगे। छुटाने में मेहनत लगेगी, थोड़ा डकते। सॉरी हम बोलेंगे आपको इसलिए क्योंकि हमने माइक को टेस्ट नहीं किया और आपको गलत बता दिया। तो हम इसी हेलमेट में माइक प्रॉपर तरीके से लगाएंगे एंड आपको दिखाएंगे कि माइक इसमें कैसा लगता है। एंड आप देख सकते हैं पूरा फॉगी मौसम हो रहा है और बारिश का मौसम हो रहा है, तो लाइटिंग उतनी अच्छी नहीं है। तो इसमें पूरा इसको पूरा पैडिंग निकाल के एंड सबके साथ बताएंगे आपको कैसा होगा। तो चलिए चलते। सो यस दोस्तों, ये पूरा इसका ये पूरी टेप खोलेंगे एंड बताएंगे आपको कि कैसे होगा और हमें क्या क्या चीज़ की ज़रूरत है। तो ये पूरा टेपिंग वेपिंग ये सब हटाएंगे और ये पैडिंग वैडिंग सब खोलेंगे। फिर उसके बाद आपको पता लग जाएगा कि कैसे सेट होगा हेलमेट। एंड इसका जो वायर होता है, जो ये वाला वायर है, ये बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, तो हमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलिए चलते हैं एंड दिखाते हैं हमें क्या क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। सो गाइस करके दिखाते हैं आपको कि कितना आप मौसम देख सकते हो। अगर मौसम दिखाएं तो कितना फॉगी मौसम हो रहा है। एंड गाइस करके दिखाते हैं और आपको बताते हैं कैसा होगा। एंड ये ज़्यादा वीडियो बड़ा नहीं होने वाला, तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर दीजिए। एंड आई नो आपको वीडियो कहीं कहीं अच्छी लगती है, थोड़ी बहुत जो अच्छी नहीं लगती उस पर हम काम कर रहे हैं। एंड क्वालिटी एंड क्वांटिटी एंड ऑडियो क्वालिटी को भी हम सही करने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए ये वीडियो हमारे लिए बहुत ज़रूरी था आपको दिखाना। एंड पिछले वीडियो में मैंने बहुत कुछ बोला था पर वो रिकॉर्ड ही नहीं हुआ, तो बस उतना ही सीन मैंने डाला कि माइक अच्छा नहीं है। एंड वो इसलिए डालने की वजह पड़ गई कि माइक की क्वालिटी वैसे तो बहुत हल्का माइक है, मतलब वायर उसको बहुत हल्का है, बट माइक ठीक है, जो उसका प्राइस है उसमें ठीक है। एंड मैंने थोड़ा गलती कर दी एंड मैंने नोटिस किया कि बहुत गलती कर दी, मैंने फ्रंट में माइक लगा दिया, तो फ्रंट में हवा की आवाज़ और मेरी डायरेक्ट आवाज़ जा रही थी, तो वॉइस नहीं आ पा रही थी। तो आज उस चीज़ को सही करेंगे एंड बताएंगे क्या क्या चीज़ को आपको उसमें लगेगी और अपनी पिछली गलतियों को ठीक करेंगे और जल्दी से फटाफट से आपको बताते हैं एंड बताते हैं माइक कहाँ पे लगाना है। ओके, तो चलते हैं, बाय। तो ओके गाइस, आपको दिखाते हैं एंड इसको प्रॉपर तरीके से पूरा छुटा देंगे यहाँ से पूरा टेप एंड फिर इसका पैडिंग खोलेंगे और आपको दिखाते कैसे होगा। तो गाइस ये पूरी हमने जो टेप लगाई थी सब बेकार हो गई है, तो इसको छुटा देते हैं। छुटाने में मेहनत लगेगी, थोड़ा डक टेप है तो थोड़ा मुश्किल होगी। थोड़ा जान लगा के करिएगा और इतनी भी जान मत लगाइएगा माइक ही वो हो जाए। तो ये हमने निकाल दिया, आप देख सकते हैं यहाँ से प्रॉपर। एंड हमें ये पैडिंग खोलनी पड़ेगी। तो इन हेलमेटों में ये ISI सर्टिफाइड है और ये डॉट सर्टिफाइड है। जो डॉट सर्टिफाइड के साथ हेलमेट होता है उसमें ये अच्छा होता है कि पैडिंग निकल जाती है, तो पैडिंग निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लिप लगी हुई है, यहाँ से पैडिंग हमने निकाल ली है। तो आपको इस वायर, ये पूरी वायर है, ये आप पूरी वायर देख सकते हैं, इस वायर को सही से लगाना पड़ेगा इस पर, ठीक है। एंड ये माइक को, तो गाइस ये एक पॉकेट टाइप का बनाया है हमने इसमें से निकाला है। ये आप देख सकते थे बहुत बड़ा था, हमने ऐसे करके इसे पूरा खोल दिया था। ये आप ब्लेड से खोल सकते हैं इसे पूरा, एंड पूरा खोलने के बाद इसमें आप माइक रख सकते हैं। तो ये मोटा रहता है, तो इसलिए आपको इसके 2 हिस्से करके ही फोल्ड करना पड़ेगा। जैसे हमने ये फोल्ड किया है, आप देख सकते हैं पॉकेट बना रखी है। तो गाइस इसको इस पॉकेट में डाल देंगे, जिससे ये विंड नॉइज़ हो, हवा की नॉइज़ और जो कटआउट है वो रुक जाएगा। आप भी ये प्रोसेस कर सकते हैं, ऐसे करके इस पॉकेट में आ गया। अब इसको हमें यहाँ पर चिपकाना है साइड में कहीं, तो लगाते हैं। एक्चुअली यहाँ से आपको दूर रखना है क्योंकि ये भी है और आपको ये इस चीज़ का भी ख्याल रखना पड़ेगा। यहाँ पे क्लिप लगी हुई है, तो आप ऐसे करके लगा सकते हैं अगर चाहें तो।
सामने मत लगाइएगा, सामने मैंने लगाया था तो प्रॉब्लम हो गई थी, आपको पता ही है। तो हम यहाँ पर कुछ फिट करेंगे, तो उसके लिए हमें टेप काम आएगी। इस माइक की प्रॉब्लम सॉल्व कर ही देंगे आज। टेप हमें काम आएगी, एक टेप की ज़्यादा ज़रूरत। तो हम ऐसे करके फोल्ड कर लेते हैं, उंगली पर ही कर लेते हैं, हमें चिपकाने में आसानी होती है। आप भी ये प्रोसेस कर सकते हैं एंड आपको समझ भी आएगा एंड सिंपल रहता है। तो ऐसे उंगली पे करके आप इस पॉकेट पे चिपका देनी है टेप। आपको फ्रंट साइड में नहीं लगानी, आपको एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा, इस साइड में नहीं लगानी क्योंकि इस साइड से हमारी वॉइस आएगी, इसलिए आपको ऐसे करके लगानी है। और इस तरीके से लगानी है कि आप ये देख रहे होंगे कि यहाँ पर ये एक क्लिप है, इसके बीच में ना आए। और भी हमें यहाँ यहीं पर ही एयर भी डालना है। पूरा ये पूरा निकालेंगे, देख सकते हैं पूरा हमने बाहर निकाल लिया। पूरा बाहर निकालने के बाद ये इसके वायर को अंदर डालना पड़ेगा। प्रॉपर तरीके से चिपका देते हैं, फिर दिखाएंगे। ये हमने प्रॉपर तरीके से ऐसे खोल रखा है। अब हमें एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा, इसका जो लेंथ है वो भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि कितना बाहर रखना है, कितना अंदर। तो अगर यहाँ पर वो लगाते हैं तो ये यहाँ पर फिट होगा, तो इतना हमें छोड़ना पड़ेगा। इतना छोड़ने के बाद हमें इसको प्रॉपर तरीके से फिक्स करना है अंदर। ये डक्ट टेप यहाँ लगा देंगे, ठीक। और ये वाली छूटती है तो इस डक्ट टेप को यहाँ लगा देंगे। ये पूरा हो गया। अब इसको ढंग से चिपका देते हैं एंड ध्यान रखिएगा पीछे की साइड नहीं चिपकाना, वरना गड़बड़ हो जाएगी, वरना वॉइस ही नहीं जाएगी। इसको हमें यहाँ चिपकाना है, ठीक है, पीछे की साइड, फ्रंट की साइड नहीं चिपकाना। और यहाँ पर ध्यान रखना है, यहाँ पे क्लिप है तो क्लिप पे भी ना है, ठीक है। एंड अब ऐसे ही हमने यहाँ पे भी कर दिया है। हमने इतना लगा दिया है कि पैडिंग लगने के बाद सेट रहेगा, ठीक है। अब ये पैडिंग को फिक्स कर देते हैं। अब हमें का वायर का ध्यान रखना है, ये वायर को हमें सही से लगाना है। हम आराम से पैडिंग डाल सकते हैं। तो आपको ये इसके अंदर डालना है। ठीक है, प्रॉपर इसके अंदर आ जाएगा। और ये यहाँ से अंदर कर दो और बस। यहाँ पर सब में क्लिपें होंगी। वन सेकेंड, ये क्लिपों को लगाओ पहले। एक, दो, ठीक है। इसको इसके अंदर डाल, एक सेट हो गया। वैसे दूसरा सेट कर लेते हैं। गाइस हो गया, आप देख सकते हैं हमने पैडिंग प्रॉपर तरीके से लगा दी है और ये वायर बाहर आ गया है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा मसला है, ये टाइट नहीं हो रहा, हो गया। गाइस ये प्रॉपर देख सकते हैं आप अंदर में। तो ये हमने यहाँ पर है माइक, आई थिंक ये माइक, और देखेंगे बोल के कि वॉइस कैसी आती है। एंड हमने प्रॉपर तरीके से तो नहीं सेट करा है, पर इतना सेट कर दिया है कि नॉर्मली कभी ये निकलेगा नहीं। सो गाइज़ पूरा प्रॉपर आपने देखा होगा प्रोसेस। थोड़ा टाइम लगता है बट ये है कि अच्छा होता है। एंड आप देख सकते हैं हमने अंदर की साइड पूरा प्रॉपर तरीके से लगा दिया है। एंड थोड़ा बहुत देखेंगे और कि आवाज़ आती है कैसी आती है, ठीक है। हमने वैसे लगा दिया है और थोड़ा बहुत और अंदर टेप वेप लगा के इसे सेट कर देंगे हम, ठीक है। तो गाइज़ यही प्रोसेस था पूरा। और माइक अच्छा है नो डाउट। एंड ये है वो माइक, आप इसको ले सकते हैं सस्ते में, अच्छा माइक है। तो गाइस ये वीडियो बनाने का मोटिव यही था कि ये माइक का सेटिंग मैंने अच्छा नहीं करा था, इस चीज़ के लिए मुझे माफ़ कर दीजिए।
एंड मोआनो का माइक अच्छा है क्योंकि मैंने रिसर्च करा और भी चीज़ करी, और जहाँ से मैं ये माइक लिया था उनसे भी पूछा तो उन्होंने कहा शायद आपने माइक गलत लगाया, यहाँ नहीं लगाओ, तो आई थिंक तो गाइज़ आप ले सकते हैं ये माइक, ये बेस्ट माइक है नो डाउट, कोई दिक्कत नहीं है, आप ये माइक मंगा सकते हैं। तो गाइज़ फ़ोन को लगा के दिखाते हैं हेलमेट पर, और आप भी देखिएगा वॉइस कैसी आती है, पहले से ज़्यादा अच्छी आती है या पहले से कम आती है। तो चलिए चलते हैं। तो यस गाइज़ आप आवाज़ सुन सकते हैं एंड सुन के बताइएगा कि वॉइस कैसी आ रही है। मुझे तो इतना नहीं पता चल रहा कि वॉइस कैसी है, बट आप सुन के बता सकते हैं कैसी वॉइस है, एक्स्ट्रा क्लियर आ रही है या फिर थोड़ी हार्ड आ रही है, कैसी आ रही है आप सुनिए और बताइए, ठीक है गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और ये माइक बेस्ट है एंड माय मिस्टेक, जो मैंने अच्छा नहीं बोला, आप इसको ले सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। ये व्लॉग ज़्यादा बड़ा नहीं बनाया हमने, ओनली इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाने की कोशिश करी थी, तो आई थिंक वो आपके लिए बन गई है। ओके गाइस, मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, टिल देन बाय।